जी अस्सलाम वालेकुम। आज हम आए हैं जी लिहाज मत रहे कि ये हमारे दोस्त हैं मेरे 6 मुबीन भाई और ये तकरीबन 2 से पहले अमेरिका से आए हैं और इनके घर अल्लाह ताला ने 20 साल बाद बेटा था कि अभी 2 बेटे दिए हैं। बड़े खूबसूरत खूबसूरत माशाल्लाह बेटे हैं ये और उन बेटों की खुशी में इन्होंने हमें बड़ी एक ग्रैंड पार्टी दी है। अभी हम खाना खा के निकले और अभी इधर एक आइसक्रीम शॉप पे बैठे हुए हैं, आइसक्रीम खा रहे हैं और बहुत शुक्रिया आपका आइसक्रीम का और आपका भी शुक्रिया, आप आए, आपने हमारा इंटरव्यू लिया और आपका बहुत शुक्रिया। और ये हमारे बड़े अच्छे भाई हैं, मैं भी ये यूके से आए हैं और वो साउथ अफ्रीका से आए हैं और मैं इधर लाहौर शहर से ही और हमारे कई साल हैं वो कैमरे में नहीं पूरे आते इसलिए वो साइड पर बैठे हुए हैं। आप एक मंडी के मालिक हैं अलहमदुलिल्लाह और बस ऐसे ही शुगर मेले के साथ हम बैठते हैं और वीकेंड के वीकेंड हम ऐसे वीकेंड में बैठते हैं। आज बहुत मज़ा आया और आज बहुत मज़ा आया क्योंकि हमें बस ये भी था कि शायद भाई का निकाला हो तो कसिनो में से कोई पैसे कैसे नहीं लगे हैं, लेकिन नहीं ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन कंपनी फटी हुई है तो बहरहाल कोशिश